the 90s. On his board. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Knees go high up. 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Got one leg left hand. Stretch as well. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Both of them. 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Then twist it right side and then left. Move right and left. Continue. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Then either swing karenge both arms side to side. Ek rhythm ke saath. 1, 2, bol chhe. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then relax and move front and back. Continue stretch karte hain. Arms kya tha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ka both arm circumflexion. Bilkul kaano se hatate hue. 1, 2, 3, 4, 5 ka knees bend karenge. 6, 7, 8, 9, 10 ka relax karenge. Thoda aage piche move. Deep breathing. Then reverse. Normally. Bilkul kaane se hatate hue. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ke baad continue. Knees bend ke saath. 6, 7, 8. Aaram se paani pi lijiye, paani pi. 9, 10. Baith ke, baith ke aaram se. Kuch khaya hua na. Aaram se. धीरे धीरे लग जाता है एकदम. टू थ्री फोर फाइव. बैटरी बैटरी थोड़ी देर बैटरी. 2-3 मिनट आराम से रिलैक्स करिए. 6, 7, 8, 9, 10. Then reverse karenge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slowly. The neck bend, lateral. Then chin, slowly neck right side, and the left. Then next one, neck right side, to half circumflexion to left, and then left to right, continue. Then relax here. Inhale karte dono arms ko up le jaye. Interlock karein, stretch body up.
up ki taraf stretch kare, full stretch, full flex ke saath, very good. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 then slowly down interlo kata to dheere dheere arms ko waist pe rakhe ya aage piche move kar le gehri saans lenge one second deep breathing breathe out take apart your feet dono arms ko dheere dheere samne ki taraf laaye palm faces down and then slowly chair pose ke liye jayenge chair pose mein hold karenge back straight rakhne ki koshish kare very good samne dekhe bilkul haath seedhe 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 then relax it up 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 थोड़ा मूव कर ले डीप ब्रीदिंग ब्रीद आउट नेक्स्ट इज वॉरियर पोज फर्स्ट करेंगे लेफ्ट की टोज लेफ्ट साइड रखेंगे ऐसी राइट की टोज की देन अदर साइड इनहेल का तो 90 डिग्री एंगल बनाएं फ्रंट लेग पे लेफ्ट निकालेगा पहले बार इनहेल करते हो आर्म सब लेफ्ट से मिडिल फिंगर को देखते हुए स्काई को सामने की तरफ देखें बहुत 12 11 10 9 8 7 इस पर थोड़ा लो नहीं वो नहीं वो सीधा रखना इस पर झुको आप हाँ ये बहुत अच्छे 6 5 4 3 2 1 नेक्स्ट स्लोली वापस इसी पोजीशन में इसी पोजीशन में अपार्ट फीट बस ये से चेंज कर लेंगे अदर साइड पहले लेफ्ट पे करें तब राइट पे करेंगे चलिए स्ट्रेच एंड होल्ड वेरी गुड 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 नेक्स्ट स्लोली वापस आएंगे धीरे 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 ज्वाइन करके दोनों पैरों को रिलैक्स करते हुए देन धीरे धीरे फर्स्ट फोल्ड योर लेफ्ट लेग ये स्ट्रॉन्ग जो आपका वो राइट हो तो राइट लेफ्ट हो तो लेफ्ट एंड धीरे धीरे राइट लेग को स्ट्रेच करते डाउन एंड रिलैक्स इन वज्रासना बैक स्ट्रेट फेस काम फोकस ब्रीदिंग पर ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट नीचे धीरे धीरे उष्ट्रासने से शंखासना बैक पेन तो बहुत धीरे धीरे करिएगा या सिंगल साइड के साथ होल्ड कर लीजिएगा बाकी से भी जब मैं कहूँगा जब पेस बढ़ाएंगे इनहेल करते हुए आप स्लोली स्लोली अप जाएं धीरे धीरे डाउन धीरे धीरे डाउन जाते वक्त लेकिन सामने देखेंगे आर्म्स जितने आप अप डाउन अप डाउन अप डाउन आपके साथ आर्क भी बनाइए पीछे तक पूरा आर्क बनाते हुए डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप down up down up down up down then up ke sath stretch and hold fingers khole tight tightly fingers khol ke rakhiye chote chote joints bhi pain karte hain aapke arthritis ki wajah se unko jitna stretch rakhenge bleeding zyada hogi uske andar oxygen zyada milegi unko 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 देन आगे की तरफ जाएं धीरे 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 स्ट्रेट रखते हुए सामने की तरफ हल्का ब्रीद होल्ड नहीं करनी आपको सामने देखो 12 11
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Then slowly upwards and relax. Deep breathing and breathe out. Breathe in and breathe out. लगेगी थोड़ी वो मौसम ठंडा लग रहा है लेकिन अभी भी ह्यूमिडिटी है. गहरी सांस लें और गहरी सांस छोड़ें. डीप ब्रीदिंग देन नेक्स्ट वन. दोनों पाम पे अच्छे से वेट शिफ्ट करें. फर्स्ट स्ट्रेच करते हुए अपना लेफ्ट लेग को स्ट्रेट करेंगे धीरे धीरे. बैलेंस बनाएं लेफ्ट लेग को स्ट्रेट करते हुए. देन राइट आर्म सामने की तरफ एक लाइन में लाएं. लेफ्ट लेग राइट आर्म left leg right arm very good. 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 pehle arms down slowly then knees down slowly then arc banaye lower back mein and then neck ko up aur thoda loose chhod dein. arms pe weight shift kare. back ko bilkul loose. गहरी सांस लें हल्का सा. नेक को भी हल्का डाउन लाएं. नीचे नहीं लाना पूरा सामने की तरफ. देन नेक अप सेम हल्का सा बैक को अप करते हुए. राइट लेग स्ट्रेट एंड देन लेफ्ट आर्म फिंगर्स टाइटली खुली हुई. स्ट्रेच इट. 12 11 10 9 8 7 6 5, 4, 3, 2, 1. Then, pehle arms down, then knees down, again arc. Agar arms ko relax dena ho, aapko thodi der ke liye vajrasana baith jayenge. Dheere dheere de lekin. Kam se kam vajrasana. Thoda sa change hai, weight shift karenge aap apne arms mein. Aur jis position mein bhi arms ko uthaya tha, bas halka sa knees ko uthana hai, ek baar dekh lenge aap. Ye tha, yahi se neck, halka sa bas knees ko utha ke rakhna hai. वेट शिफ्ट आपके आर्म्स पे होगा. थोड़ी देर बाद आप कंपन महसूस करने लगेंगे अपने बेल रीजन के साथ. रेडी स्टार्ट. बस थोड़ी देर होल्ड करके रखिए. 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 knee touch. And then these are relaxing. किस बॉडी एरिया पर आपको महसूस हुआ वाइब्रेशन? हाँ ये वेरी गुड बहुत बढ़िया. रिलैक्स करें. गहरी सांस लें गहरी सांस छोड़ें. डीप ब्रीदिंग हल्का सा ट्विस्ट कर लें स्पाइन को एक बार राइट साइड. 5 4 3 2 1 चेंज करते उधर साइड. स्ट्रेच इट. 5 4 3 2 1 नीच को थोड़ा गैप देंगे. वाई इनहेल करते हैं आर्म्स को आप ले जाएं स्ट्रेट साइड से. देन अपवर्ड फर्स्ट फोल्ड योर राइट आर्म देन लेफ्ट एंड उत्तान मंडूकासना. स्ट्रेच एंड होल्ड. प्लीज चिन को आप रखें ऐसे नीचे जा रही है ये अप. नेक आपकी चमकनी चाहिए बिल्कुल साफ. थोड़ा आपकी तरफ देखने की कोशिश करें एंड लोअर बैक को आगे की तरफ पुश करें. अपर बैक को पीछे की तरफ आर्क बनना चाहिए. 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 धीरे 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 धीरे. राइट लेफ्ट आर्म स्ट्रेट देन राइट डाउन. यहीं से धीरे धीरे टिप टिप करते हुए स्लोली स्लोली शशांक आसन में जाएंगे. स्ट्रेच हिप्स नहीं उठाएंगे बिल्कुल. आप जितना जा सकते हैं चिन को टच करने की कोशिश करें. इसी अवस्था में रुकेंगे नेक्स्ट 20 सेकेंड. हल्का सा नेक को उठाते हुए लेफ्ट आर्म को ले जाएं ऐसे. स्ट्रेच करेंगे हल्का सा राइट की तरफ धीरे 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 धीरे. राइट आर्म से क्रॉस करेंगे लेफ्ट को हल्का सा ही पुश करेंगे बस. ज़्यादा ना करिएगा बैक पेन हो जाएगा नहीं तो.
धीरे धीरे हल्का बस मॉडिफिकेशन, देन लेफ्ट आर्म खुलाते हैं हल्का सा राइट की तरफ स्ट्रेच धीरे धीरे, 5 4 जैक मत दीजिए प्लीज, धीरे धीरे बहुत, 2 1 देन स्लोली स्लोली दोनों आर्म क्या स्ट्रेट एंड धीरे धीरे वापस आएंगे स्लोली स्लोली टिप टिप से धीरे धीरे, अपने हील्स को पकड़े और देन आर्म्स को पुश करेंगे पीछे की तरफ या टोच को पकड़े पुश करेंगे आगे की तरफ, सीना बाहर की तरफ आएगा आपका, अपर बैक अंदर की तरफ पुश होंगी स्ट्रेच, ये देखिए एक बार स्कैपुलर रीजन आपका स्ट्रेच पुश होगा, ये तना हुआ एकदम, थोड़ी देर के लिए रखेंगे चिन अप, 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 देन धीरे धीरे लूज करेंगे स्लोली स्लोली, दोनों आर्म्स को राइट रखते हुए लेफ्ट आर्म लेग स्ट्रेट फॉर यू, देन राइट लेग स्ट्रेट एंड रिलैक्स इन लॉन्ग लेग सिटिंग पोजिशन, हल्का हल्का टोच को मूव करें, रिवर्स से कहें हल्का नीचे में, नीच को प्रेस करें, कपाल माथे नीच की, खाली नीच प्रेस रिलीज प्रेस, नहीं ऊपर नहीं लेना, ऐसे नहीं उठाना, वहीं से बस ये हाँ ऐसे, ये थाइस आपके ऐसे, वेरी गुड, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 के साथ प्रेस टाइट, एकदम टाइट थाइस मसल्स आपकी टाइट, टोज इनसाइड काफ भी स्ट्रेच रहेंगे, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 देन रिलीज, हल्का वाइब्रेट कर लेंगे, हील से हील टोज से टोज, देन बैक स्ट्रेट, ऐसे स्पाइन नहीं रखना स्ट्रेट, दोनों आर्म सामने की तरफ, देन मक्खन की दिया, पहले धीरे धीरे शुरू करेंगे देन धीरे धीरे पेस बढ़ाएंगे स्लोली स्लोली, इंक्रीज योर पेस, ये पास नहीं रखना, दूर रखो इसको थोड़ा पैर को, वेरी गुड, पेस बढ़ाएं, फेस काम, नेक डाउन नहीं रखना, सामने की रख तब रखें, लास्ट 20 सेकेंड, 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 and relax करेंगे धीरे धीरे, straight vibrating deep breathing, क्या हुआ अच्छा मर गया क्या बच गए हल्के हल्के टोर्च का मूव करेंगे, देन दंडासन के लिए आएंगे, पहले पैरों के साथ बैलेंस बनाएं, टोर्च को अंदर की तरफ लाएं, नीच को प्रेस डाउनवर्ड, आर्म्स बिल्कुल हिप के पास और यहीं से स्ट्रेच करेंगे बैक को सीधा स्ट्रेट, अवस्था में रुके, 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 देन पहले धीरे धीरे आर्म्स को रिलीज करेंगे, टोर्च को डाउन हल्का नीचे में गैप देते हुए रिलैक्स करेंगे अच्छे से, डीप ब्रीदिंग, देन वक्रासन करेंगे नेक्स्ट आसना, राइट लेग को स्ट्रेट लेफ्ट को फोल्ड, किसी भी वेरिएशन का क्रॉस करके नीचे को पकड़ सकते हैं, क्रॉस करके कर लें, यहाँ से नीचे को पाम से पकड़ लीजिए,
लेकिन लेफ्ट आर्म बिल्कुल आपके बैक के बिल्कुल पास रख दे, स्पाइन को ट्विस्ट करेंगे, नहीं तो फोर आर्म के साथ आप जितना ट्विस्ट कर सकते हैं। मेन मोमेंट आपका ट्विस्ट है, नहीं फोल्ड इसको करिए, उस वाले आर्म से पकड़े, हाँ पीछे की तरफ ट्विस्टेड ट्विस्टेड से, जिस तरफ पैर फोल्ड किया उसी तरफ ट्विस्ट करना है। होल्ड रखें 15 14 13 12 11, धीरे धीरे आ जाएगा अभी, बस खाली ट्विस्ट करने का मोमेंट करिए आप। 8 7 6 5 4 3 2 1, देन स्लोली वापस आएंगे, धीरे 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 रिलैक्स करेंगे, फोकस ब्रीदिंग पर, सेम लाइन इसके अदर साइड, अदर लेग क्रॉस करते हुए, तीनों वेरिएशन में कोई सा भी कर सकते हैं आप। हाँ टोच को पकड़ के पीछे की तरफ ट्विस्ट करें, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। 12 कमाल सर, बहुत बढ़िया। 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1, कैच स्लोली वापस आएंगे धीरे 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 धीरे, एंड रिलैक्स करेंगे लॉन्ग लेग सिटिंग पोजिशन में। सेक करेंगे अच्छे से, देन धीरे से टर्न करेंगे राइट साइड एंड फेस में तरफ चलेंगे पैर अपोजिट साइड, और धीरे से स्वास्थ्य के लिए चले जाएंगे। धीरे धीरे फर्स्ट वन, दोनों आर्म्स को बैक के सपोर्ट पर लाएं अच्छे से, हल्का सा पैरों को मिलाएं, गहरी सांस लेंगे, दोनों पैरों को 10 डिग्री पर उठाएंगे स्लोली स्लोली, देन 20 डिग्री 30 डिग्री नीज स्ट्रेट 40 50 60 70 80 and 90 पे टोज पॉइंटेड नीज स्ट्रेट, बहुत बढ़िया। 12 11 10 9 बहुत बढ़िया, 8 7 6 5 4 3, ओनली लेफ्ट लेग को लाएंगे डाउन, लेफ्ट लेग 10 डिग्री तक, लेफ्ट लेग राइट स्ट्रेट रखें, पूरा वेरिएशन कंप्लीट करेंगे। 8 7 6 5 4 3 2 1, देन लेफ्ट लेग अप राइट डाउन, होल्ड इट 10 9 8 7 6 5 4 3 2, लेफ्ट लेग को 10 डिग्री पर ले आए, 10 डिग्री पर नेक्स्ट 10 सेकंड होल्ड, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1, then down, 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 and relax. बहुत बढ़िया। Deep breathing.